बिहार इलेक्शन 2025 का स्पेशल कवरेज, फैसला जनता का। नमस्कार, आप देख रहे हैं विश्व व्यापार न्यूज चैनल। मेरी यानी विनीता के साथ आइए देखते हैं आज की हमारी स्पेशल रिपोर्ट। कफ सिरप डैश, डॉक्टर प्रवीण सोनी की गिरफ्तारी के खिलाफ आईएमए का प्रदर्शन। मध्य प्रदेश में कफ सिरप पीने से अब तक 17 बच्चों की मौत से हड़कंप मचा हुआ है। बच्चों की मौत का आंकड़ा बढ़ता ही जा रहा है। मामला सामने आने के बाद से सरकार एक्टिव हो गई है। कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप में डायथिलीन ग्लाइकोल की मात्रा अधिक होने की पुष्टि के बाद से सरकार और प्रशासन अलर्ट मोड में है। बच्चों को कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप लिखने वाले डॉक्टर प्रवीण सोनी को शनिवार देर रात पुलिस ने गिरफ्तार किया था। इसके साथ ही सरकार ने कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप की बिक्री पर रोक लगा दी है। सरकार की कार्रवाई के बाद डॉक्टर प्रवीण सोनी के समर्थन में आईएमए आ गया है। डॉक्टर प्रवीण सोनी की गिरफ्तारी के खिलाफ छिंदवाड़ा में आईएमए और आईडीए डॉक्टरों ने काली पट्टी बांधकर प्रदर्शन किया। आईएमए अध्यक्ष डॉक्टर अल्पना शुक्ला ने कहा कि मजबूर होकर हम लोगों को काली पट्टी बांधकर प्रदर्शन करना पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि अभी भी हमारी मांग है और प्रशासन से निवेदन है कि डॉक्टर प्रवीण सोनी को रिहा कर दिया जाए। लोगों ने जो ज्ञापन सौंपा उसमें हमने कहा था कि हमारी पहली मांग यही है कि डॉक्टर प्रवीण सोनी को रिहा किया जाए, जो नहीं हुआ। इसीलिए आज मजबूर होकर हम लोगों को कली पट्टी बांधकर प्रदर्शन करना पड़ रहा है, विरोध करना पड़ रहा है। अभी भी हमारी मांग यही है और निवेदन है प्रशासन से कि डॉक्टर प्रवीण सोनी को रिहा कर दिया जाए। पूछताछ चलती रहेगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन रिहा किया जाए, उन्हें हिरासत में न रखा जाए। और यदि कल तक उन्हें रिहा नहीं किया गया तो फिर हम लोग मजबूर होकर अनिश्चितकालीन हड़ताल पर हमें जाना पड़ेगा। लोग तो कोई भी संतुष्ट नहीं है। हमारे चिकित्सक को तो तुरंत गिरफ्तार कर लिया गया, कोई टीम नहीं बैठी, कोई कमेटी नहीं बैठी, कुछ नहीं हुआ और उनको आधी रात को गिरफ्तार कर लिया गया। बता दें कि बीते शनिवार देर रात पुलिस ने कफ सिरप लिखने वाले डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार किया था। साथ ही सरकार ने कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप की बिक्री पर रोक लगाई। एमपी के अलावा कई अन्य राज्य सरकारों ने भी कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप की बिक्री पर रोक लगाई है। कफ सिरप की जांच रिपोर्ट शनिवार रात को सामने आई। रिपोर्ट में चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। जांच में सामने आया है कि इस सिरप में खतरनाक जहरीला रसायन मौजूद था। कोल्ड ड्रिंक सिरप में 46.2% डायथिलीन ग्लाइकोल पाया गया। मध्य प्रदेश सरकार ने तत्काल प्रभाव से कोल्ड ड्रिंक सिरप और कंपनी की सभी दवाओं की बिक्री पर रोक लगा दी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने 6 राज्यों में दवा फैक्ट्रियों की गहन छानबीन शुरू कर दी है। हमें उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस तरह की खबरों पर बने रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल